नमस्ते फ्रेंड्स, कालिकास किचन में आपका स्वागत है। आज देखिए मैं काढ़ा बनाने जा रही हूँ। तुलसी जी मैं तोड़ के लाई हूँ बाहर से। ये श्यामा तुलसी है। देखिए इनकी पत्ती थोड़े थोड़े काली हैं, लाल रंग की हैं। इनको श्यामा तुलसी कहते हैं। इनसे जब हम काढ़ा बनाएंगे तो जड़ से बुखार, सर्दी, जुकाम सब खत्म हो जाता है। गले में खराश ये सब भी खत्म हो जाते हैं। तुलसी का काढ़ा बनाने के लिए देखिए ये मसाले हमने तैयार कर लिए। इसमें हम डालेंगे दालचीनी है 3-4 टुकड़े, छोटी छोटी लौंग है 7 लौंग ली हूँ, और काली मिर्च ली हूँ 10-12, और 1 चम्मच अजवाइन ली हूँ। अजवाइन लेना बहुत ज़रूरी है। अजवाइन से ही बहुत अच्छा रहता है, जुकाम उखाम खत्म होता है। हल्दी ली हूँ। हल्दी गले का खराश ख़त्म करता है, खांसी आती है वो भी ख़त्म करता है। नमक ले ली हूँ। नमक भी इसमें बहुत फ़ायदा करता है। हमारे जो बलगम जो जम जाते हैं गले में, वो सब निकल जाता है अच्छे से। इसमें डालने के लिए देखिए मैं चाय पत्ती ली हुई 1 चम्मच, और कुटी हुई 1 चम्मच इलायची ली हूँ छोटी सी, 1 इंच अदरक ले ली हूँ। देखिए फ्रेंड्स, ये मैं कूटनी ले ली। इसमें मैं कूट लूँगी सब कुछ, जितने भी खड़े मसाले हैं। देखिए दालचीनी डाल दी, लौंग डाल दी, काली मिर्च, अदरक सब कुछ इसी में भून लेते हैं। देखिए फ्रेंड्स, मैंने गैस पे भगोना रख दिया। अब गैस को ऑन कर देते हैं। गैस को ऑन कर दिए हैं और गैस ऑन हो गया है। अब इसमें हम पानी रख दिए हैं। हमको जितनी ज़रूरत थी, जितना काढ़ा बनाना था उतना मैं पानी रख दी। उसमें मैं देखिए तुलसी जी को धुल के डाल देती हूँ। देखिए फ्रेंड्स, अब मैं ये पानी मेरा हल्का हल्का गर्म हो चुका है। अब इसमें मैं ये दालचीनी जो कुटी थी, दालचीनी, लौंग, इलायची सबको मैं इसमें डाल देती हूँ। अजवाइन भी डाल देती हूँ, आपको जो दिखाई थी मसाला। अदरक भी डालती हूँ। सारे मसालों को मैं इसी में डाल के चला लूँगी। देखिए फ्रेंड्स, मैंने सारा मसाले डाल दिए हैं। हम चला देते हैं। देखिए फ्रेंड्स, मेरी वीडियो को देखिएगा, सब्सक्राइब कर दीजिएगा, लाइक्स कर दीजिएगा, कमेंट करना मत भूलिएगा। कमेंट ज़रूर कर दीजिएगा, बताइएगा मैंने क्या कमी किया है, कैसा मेरा बना है, आपको फ़ायदा हुआ कि नहीं ज़रूर बताइएगा। इसे बनाइएगा, आप एक बार पी लेंगे, देखेंगे कितने फ़ायदे हैं इस काढ़े से। बहुत ही बेहतरीन काढ़ा है ये, ज़रूर बनाइएगा। इसको बॉयल होने के लिए छोड़ देते हैं, इसे पकते रहेगा। देखिए फ्रेंड्स, मेरा ये हो रहा है। अब इस स्टेज पे हम इसमें चीनी डाल देते हैं। चीनी अपने स्वाद अनुसार आप डाल सकते हैं। कोई कम मीठा पीना चाहता है, कोई ज़्यादा मीठा पीना चाहता है, उसी के हिसाब से आप चीनी डालिएगा। हम इतना मीठा पीते हैं, 2 चम्मच चीनी डाल दिए हैं। देखिए फ्रेंड्स, मेरा काढ़ा कितना अच्छा बॉईल हो रहा है। इसको आप ज़रूर बनाइएगा, सर्दी जुकाम रहे तब बनाइएगा, और 1 से 2 बार में आप देखेंगे कितना आपको फ़ायदा मिलता है। ये बहुत ही बेहतरीन तरीके से काढ़ा बना है। देखिए फ्रेंड्स, मेरा काढ़ा पक चुका है, बहुत अच्छे से पक चुका है। अब इसे मैं नीचे उतार दे रही हूँ, गैस ऑफ कर दे रही हूँ।
देखिए मेरा काढ़ा बन चुका है। अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगे तो लाइक सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। थैंक यू।